नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं संतोष कुमार और आज बात कर रहे हैं दोस्तों हेटराजन 100 mg टेबलेट के बारे में। दोस्तों, हेटराजन 100 mg टेबलेट का उपयोग किस बीमारी में किया जाता है और इस टेबलेट का दोस्तों डोज क्या है, साइड इफेक्ट क्या है और यह कितने दिनों तक दोस्तों इस टेबलेट का उपयोग करना चाहिए, आपको सारी जानकारी दोस्तों हम इसी वीडियो में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, हेटराजन 100 mg टेबलेट का फुल रिव्यू करने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही स्वास्थ्य संबंधी जानकारी आप सबसे पहले देख सके। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों हेटराजन 100 mg टेबलेट का फुल रिव्यू। दोस्तों, हेटराजन 100 mg टेबलेट फाइजर कंपनी का एक बेस्ट प्रोडक्ट और यह कंपनी दोस्तों भारत में सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है। और हेटराजन 100 mg टेबलेट का दोस्तों कीमत की बात करें तो इस टेबलेट का प्राइस है 43 रुपये 35 पैसा, जो 30 टेबलेट के स्ट्रिप में आती है और यह दोस्तों आसानी से आपको किसी भी मेडिकल में उपलब्ध हो जाएगी। दोस्तों, अगर काम की बात करें तो हेटराजन 100 mg टेबलेट का उपयोग एस्नोफिलिया को कम करने में किया जाता है। अगर दोस्तों आपको एस्नोफिलिया का लेवल बढ़ गया है या आपको दूसरे भाषा में कहे तो खांसी अगर दोस्तों होती है या खांसी सर्दी, उस स्थिति में भी दोस्तों इस टेबलेट का उपयोग काफ़ी किया जाता है और रिजल्ट एक्सलेंट देखने को मिलती है। इसके साथ ही दोस्तों हेटराजन 100 mg टेबलेट का उपयोग फाइलेरिया को कम करने में, अगर आपका पैर या हाथ या शरीर का दोस्तों किसी भी भाग फूला है तो सूजन को घटाने में इस टेबलेट का उपयोग काफ़ी किया जाता है। दोस्तों, इसके साथ ही हेटराजन 100 mg टेबलेट की बात करें तो अगर दोस्तों किसी कारणवश या हाइड्रोसिल अगर दोस्तों फूला हुआ है तो उस स्थिति में भी दोस्तों उस सूजन को कम करने में इस टेबलेट को अचूक माना जाता है। दोस्तों, हेटराजन में अगर कंपोजिशन की बात करें तो इस टेबलेट में कंपोजिशन है डाइथरकार्बामाजिन 100 mg। दोस्तों, इस कंपोजिशन का काम क्या हम अपने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे चुके हैं, आप वहां भी देख सकते हैं। दोस्तों, हेटराजन 100 mg टेबलेट शेड्यूल एस ड्रग्स में आती है और यह डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बगैर दोस्तों इस टेबलेट को नहीं करते हैं। चलिए दोस्तों, हेटराजन टेबलेट की अगर डोज की बात करें तो यह 12 साल से ऊपर के व्यक्ति को एक गोली सुबह शाम ले सकते हैं और 12 साल से कम उम्र के व्यक्ति को आधा गोली सुबह शाम ले सकते हैं। दोस्तों, हेटराजन टेबलेट का अगर साइड इफेक्ट की बात करें तो अमूमन यह टेबलेट का साइड इफेक्ट बहुत कम देखने को मिलता है। फिर भी इस टेबलेट का दोस्तों साइड इफेक्ट है मतली या उल्टी, शरीर पर लाल चक्कर आना। दोस्तों, इस टेबलेट की साइड इफेक्ट है। दोस्तों, हेटराजन 100 mg टेबलेट का उपयोग मैं भी अपने पेशेंटों पे करता हूँ और इसकी रिजल्ट काफ़ी एक्सीलेंट देखने को मिलती है। ज़्यादातर दोस्तों इस टेबलेट का उपयोग एस्नोफिलिया को कम करने में, अगर चावल या केला या कि दही खाने से दोस्तों खांसी तुरंत आती है तो समझिए आपका एस्नोफिलिया बढ़ गया है, तो उस स्थिति में दोस्तों इस टेबलेट का उपयोग काफ़ी किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। अगर आप मेरे अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरे चैनल को